हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों का। दोस्तों मैं आज आपको iPhone 6 का डिस्प्ले कैसे चेंज करते हैं वो बताता हूँ। बहुत ही इजी है, आप घर में भी इसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, कि सबसे पहले आपको ये दो नेल्स खोलने पड़ेंगे। उसके बाद आपको इधर थोड़ी सी हीट देनी पड़ेगी, तब इसके खुलेगा। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। दो नेल खोल कर लीजिए, दोनों नेल खोल दिए हैं। इसके बाद आपको इस डिस्प्ले पे कोई भी घर में आपको जो बाल सुखाने वाली ड्राई होती है उससे भी आप इसको हीट दे सकते हैं। कोई स्पेशल मशीन नहीं है इसके लिए, सिर्फ आपको इसको थोड़ा सा गर्म करना है, इसलिए कि इसके नीचे डबल टेप लगी होती है जो डिस्प्ले और नीचे दोनों को अटैच करके रखती है। इसलिए आपको इसको हवा लगा के गर्म करके फिर इसको खोलें, नहीं तो ये डिस्प्ले टूट जाएगा। लीजिए, मैंने गर्म हवा दी है इसको। अब इसके बाद इसको यहाँ से खोलना शुरू करें और किसी जगह से भी नहीं। इसको यहाँ से बड़े आराम से आपने इसको इधर आराम से ऐसे ऐसे करके ना तो आपने खोलना। फिर इसके बाद ऐसे साइड से इसको ऐसे करना है अपने, ताकि आपको डिस्प्ले को या इसको हराश ना आए कोई भी। ठीक है, इस तरह आप खोलते जाएं और अब तो टेप ने इसको पकड़ा हुआ है। इस तरह आप इसको खोल सकते हैं। खोल के फिर थोड़ा सा नीचे की तरफ डिस्प्ले को खींचें ऐसे करके, फिर इसको खोल लें। फिर ऊपर की तरफ आप कर लें इस तरह। फिर इसके ये पेज खोलें। और आप नया डिस्प्ले मुकम्मल फिट करने से पहले आप इसको पहले चेक कर लें, मोबाइल को डिस्प्ले लगाने से पहले। इसको बड़े आराम से आप सब स्ट्रिप को उतारें ध्यान के साथ, ताकि कोई डिफेक्ट ना बने। इस तरह ये उतार ली मैंने। और ये मेरे पास नया डिस्प्ले है और इसको मैं लगाऊंगा। जब इसकी आवाज़ आए फिर समझे ये ठीक लग गया। अगर आवाज़ ना आए तो फिर ये ठीक बैठा नहीं होता, लगा नहीं होता। देखा, जब ये ठीक बैठ गया बहुत एहतियात करनी है आपको डिस्प्ले की। इसके बाद आप मोबाइल को ऑन करें और गौर से स्क्रीन को देखें। स्क्रीन कहीं कोई धब्बा, कोई निशान कुछ भी ना शो करती हो। ठीक है, इधर तो बिल्कुल डिस्प्ले ठीक है। इसके बाद आप एक दफ़ा इसके टच को चेक कर लें। अगर टच इसका काम कर रहा है तो फिर उसके बाद आप डिस्प्ले का दूसरा सिस्टम शुरू करें, उससे पहले नहीं।
लीजिए ऑन हो गया। चलो मैं चेक करता हूँ। 0 टच हो रहा, 5 भी हो रहा, 7 भी। फिर डिलीट कर दें। 1 2 3 4 5, ठीक है। फिर डिलीट कर देता हूँ। 6 अब ये जो नया वर्ज़न आया, इसको नीचे से आपको होम बटन क्लिक करेंगे 2 दफ़ा तो फिर होगा, उससे पहले नहीं, इसलिए होम बटन नहीं लगा हुआ, यह फ्री नहीं होगा, इसलिए कोई मसला नहीं। टच काम कर रहा है मुकम्मली, कोई टेंशन नहीं। अब इसको ऑफ करें। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि डिस्प्ले को कैसे इसकी चीज़ें उतार के दूसरे डिस्प्ले के पीछे लगाते हैं। लीजिए, इसके बाद आप इसको आराम से खोल लें। इसको साइड पे कर दें और अपने मोबाइल का डिस्प्ले इस तरह दोनों रख लें आप, ठीक है। दोनों रख के आप फिर आराम से ये उतार दें, इसकी ज़रूरत नहीं, ठीक। अब इसको सबसे पहले ये नीचे वाले को खोल दें और आप इसके पेच भी इस तरह साइड पर रखें, जहाँ से खोलें उसी तरह इसको रख दें पेच को। ये उतार लें इसका होम बटन, इसको यहाँ से उतारें आराम से। बहुत एहतियात करनी है इनको उतारने में, कहीं आपसे स्ट्रिप टूट ना जाए। ये 2 ब्लैक इसके स्पॉट इधर लगा दें, इसका भी इधर से उतार के इधर लगा दें। देखें, फिर इसको आराम से बड़ी एहतियात के साथ उतारना अपने। इसको पीछे की तरफ से दबाएं और आगे की तरफ नहीं इसको करना, ठीक है। आपने पीछे की तरफ दबाएंगे, ये खुद बहुत ही ऊपर होता जाएगा, लेकिन इतना ज़ोर से नहीं कि इसका प्लास्टिक ही टूट जाए। ठीक, ये हमने उतार लिया, ठीक है। और सबसे पहले हम इसी को ही लगाएंगे इधर, ठीक है। ये बैठ गया। अब आपने क्या करना है, इसको ओपन करना है, इसके स्पीकर को ओपन कर लें। जैसे जैसे आप इसके पेच उतारते हैं उसी तरह आप इनको रखते जाएं, ताकि आपको बाद में परेशानी ना बने कोई भी। ये ऊपर से उठा लें इसको, ये इसका आराम से इसका कैमरा साइड पे करके इसका स्पीकर निकाल लें, साइड पे रखें, सही है। ये इधर से फ्री हो गया। अब इसको आपने यहाँ से इसके साइड वाले ये वाले जो पेच हैं इनको खोलना है, और जैसे ही खोलेंगे वैसे ही आप इनको साइड पे भी रखते जाएं, ये आपके लिए अच्छा होगा, फिर आपके पेच मिक्स नहीं होंगे।
इस तरह से आपको कोई परेशानी नहीं बनेगी बंद करते हुए भी। ठीक, अब ये बड़े ध्यान से अपने इसको बड़े ध्यान से उतारना है। ठीक, इस तरह से करके फिर इधर से उठाना है अपने, ताकि ये टूटे ना इसकी स्ट्रिप। ठीक, क्योंकि ये इसका होम बटन का कनेक्शन है, इस वजह से। इसका थोड़ी सी गर्म हवा लगा लेता हूँ तब ज़्यादा बेहतर हो जाए। लीजिए, मैंने इसको उतार दिया है। अब आपको इसको इसके नीचे ही आना चाहिए, इसके ऊपर नहीं, इस तरह से। और इसकी जगह भी बनी हुई है बिल्कुल इस तरह से, देखें, ज़रा सा भी आगे पीछे नहीं। ठीक, अब इसके दोबारा पेच लगा दें। ये ध्यान रखें, सही टाइट लगाना है आपने, ये लूज़ नहीं होने चाहिए। अगर लूज़ हो गए तो आपका डिस्प्ले सही तरह मोबाइल पर बैठेगा नहीं, मुश्किल होगी। हाँ जी, ये मैंने पेच इसके लगा दिए हैं। ठीक है, हर तरफ से। अब आपको ये होम बटन, इसको ठीक तरह बिठाना है। इसको इसके ऊपर अटैच कर दें। अटैच करके फिर इसको और अपने जिस तरह पेच उतारे रखे हुए हैं उसी तरह ही हम दोबारा लगा दें इसके। सही, अब इसके बाद आप इधर आ जाएं, ये आ जाएगी इधर सेंटर में। ठीक है, और अब उसका कैमरा हम उतारते हैं। कैमरा बड़ी तेज़ से उतारना है अपने, क्योंकि यहाँ पे इधर भी स्ट्रिप है। इसको पहले हीट दे लें इस तरफ से, हीट दे के फिर उतारें, इसकी वजह से फिर आपका इजी उतर जाएगा। मैं हीट दे लूँ। ओके, ये कैमरा मैंने उतार लिया। अब इसको आप बिठाएंगे इसकी जगह पे। सबसे पहले आपने इसका माइक बिठाना है। सही है, ये माइक बिठा के फिर आपने इसका सेंसर, देखें सेंसर उसका, ये दोनों बिठा दिए मैंने। उसके बाद आपने कैमरे को बिठा लेना है। लीजिए,
ये डिस्प्ले मुकम्मल हो गया हमारा, कोई चीज़ की कहीं भी कमी नहीं है। हम अब इसको मोबाइल पे लगाएंगे, ठीक है। ये बिठा दी है मैंने, अब इसके ऊपर इसको लगा देंगे, इसकी क्लिप जो इसको कंट्रोल में रखेगी डिस्प्ले को। उसके बाद लास्ट 2 पेज हैं वो हम कर लेते हैं जी। डिस्प्ले देखें बैठ गया, लगा दिया सब कुछ इजी। अब इसको सिर्फ हम बंद करेंगे और इसको पैक करने का तरीका यह, सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। आपने यहाँ पे ये 2 लॉक लगे हुए हैं, देख लें। एक ये लॉक है और ये लॉक, ये और ये देखें 2 बड़े बड़े। इनको सबसे पहले आपने इस तरह बिठाना है इसको। देखें बैठ गया। फिर आपने इसको बड़े आराम से बिठाते जाना है साइड से अपने डिस्प्ले को, ठीक है। फिर आप नीचे वाले 2 लॉक लगा दें। एक हाथ से बहुत मुश्किल है, इसलिए मैं इसको बंद करके दिखाता हूँ आपको। लीजिए, ये पैक हो गया मुकम्मल। डिस्प्ले नीचे पेज पे लगा दिए हैं, आप इसको ऑन करते हैं हम। फिर दोबारा देख लें, कहीं से डिस्प्ले को तो प्रॉब्लम नहीं, कहीं से भी नहीं है। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया। इसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।